Hey guys, welcome back. आज के इस वीडियो में हम लख सीखेंगे बारिश से लेटर कुछ vocabulary बोल्ड. तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं. बरसात के मौसम को इंग्लिश में बोलते हैं, rainy, season, rainy, season. वर्षा को इंग्लिश में बोलेंगे, rain, rain. हल्की हल्की बूंदा बंदी होने को इंग्लिश में बोलते हैं, drizzling. रुक रुक के बारिश होने को इंग्लिश में बोलते हैं, scattered rain, shower. लगातार बारिश होने को इंग्लिश में बोलेंगे, incessant rain. बारिश के पानी को इंग्लिश में बोलते हैं, rain, water. बारिश के बूंद को इंग्लिश में बोलेंगे, rain, drop. मुसलदार बारिश होने को इंग्लिश में बोलते हैं, downpour. अमल वर्षा को इंग्लिश में बोलते हैं, acid rain. तिर्शी वर्षा को इंग्लिश में बोलते हैं SQ धूप के साथ बादल होने को इंग्लिश में बोलते हैं पार्शली, क्लाउडी आधी या फिर तुफान को इंग्लिश में बोलते हैं थंडर स्टॉर्म धूल से बरे हुए तुफान को इंग्लिश में बोलते हैं dust storm ओलों के साथ तुफान आने को इंग्लिश में बोलते हैं hailstorm ओलों को इंग्लिश में बोलेंगे hailstorm बरफ को इंग्लिश में बोलते हैं snow ठीक है, रूइन जैसी बरफ गिरने को इंगलिश में बोलते हैं, snow flakes बादलों को इंगलिश में बोलते हैं, cloud काले बादल को इंगलिश में बोलते हैं, overcast बादल फटने को इंगलिश में बोलते हैं, cloud burst cloud, burst थंडी हवा चलने को contininal को болते है टंदी हवा चलने को इंग्लिश में बोलते है cold, wind ओलों के साथ भर्षिया होने को स्लीट बारिश वाले बादलों को इंग्लिश में बोलते हैं rain cloud बादल गरजने को इंग्लिश में बोलते हैं hauling of cloud. अकाशिय बिजली को इंग्लिश में बोलते हैं lightning. बिजली चमकने को इंग्लिश में बोलते हैं light spark. बिजली गिरने को इंग्लिश में बोलेंगे strike. बारिश के मौसम में अकसर ठीक है, आपने देखा होगा बार आ जाती है, बार को इंग्लिश में बोलती है flood बारिश के कारण हमेशा ठीक है सडकों पर जल भराव हो जाता है जिसको इंग्लिश में बोलती है water locked water locked बारिश के कारण जो कीचड़ हो जाता है उसको इंग्लिश में बोलती है mud काई को इंग्लिश में बोलती है मौस सढके को कुछा दोट जाते हैं वहां पर खड़े हो जाते हैं भूखरे को इंगलिश में बोलते हैं पडल कीचड यद्फ यदक बोलेंसçarर को इंगलिश में बोलें गे irregular cqp crepe teacher ko English 하면 they say sticky mud cqp crepe training ease 모두 हई नारी घर के शट्वों से पानी टपकने लगता है फोसे इंगलिष में बोलते है ड्रिप द्रिप आप पानी की paragraph कि शपाक क ईवाज को इंगलिष में बोलते है एस्पलेश यह बारिश के मौसर में एकसर हमारे घरों में सीलन हो जाती है, सो सीलन होने को इंगलिश में बोलते हैं, डैम्प, दलदल को इंगलिश में बोलते हैं, मार्च, इंदर धुनुच को इंगलिश में बोलते हैं, रेंबो, रेंबो, बारिश के मोसम में अक्सर आपने देखा हुगा कि फिसलन हो जाती है, फिसलन को इंगल है नमी लोइन मोल्ते हैं मॉष्छर के तो हम देवेद नमी को हम बिलेघस्टं नम इंग hack in зм overcoming लए 1 नमि नमी को मोलते हैं मॉष्चर है बारिश में भीगने को इंगलिश में बोलते हैं ड्रैंच पानी में दूगने में graph इंगलिश में बूलते हैं तो भीड हमンド thinner passionate इंगलिश में बोलते हैं रेन गेज रेन गेज केचुए अकसर बारिज के मौसम में आते हैं ठीक है इसको इंगलिश में बोलते हैं अर्थ पॉम जिंगुर इसको इंगलिश में बोलते हैं क्रिकेट क्रिकेट को इंगलिश में बोलते हैं मिलीपेड मिलीपेड कीट को इंगल सिखिये हैं अपकों से इंगलाइश थे सती है कि में चेको निकल कर दे करें मोटे मेर्डर मम खाल को वीने हैं उपने बहुत प्रक्राइश करण कि देंग चांड में हमेड है इसा उडन आपर प्रक्राण सेखे में अपने यगा सब्सक्राइब दो बा सर्साइब